अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल चाल है? खैरियत है? मैं हूं मोहम्मद अली, आप मेरे चैनल अली बलोच वाइटी। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपसे बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैर से होंगे। तो इस ब्लॉग में अब हम जाएंगे सिटी नवाबशाह, और जो है बाइक है वो तो मिट्टी हो गया है और मतलब कि धूल जम गया है उसमें। तो आज सर्विस कराएंगे बाइक को, उसकी क्लिप्स आपको मैं दिखाऊंगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करना, लाइक कमेंट शेयर लाजम करना। तो अभी चलते हैं क्लिप्स देखने, और इंशाल्लाह वीडियो अगर पसंद आएगा तो कमेंट लाजमी करना, लाइक लाजमी करना, सब्सक्राइब लाजमी करना। तो चलते हैं।